नमस्कार दोस्तों, आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर की 3 नई नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें तीनों के तीनों रिजल्ट आए हुए हैं। एक तो फाइनल रिजल्ट आया हुआ है 872 पोस्ट कोड स्टोर कीपर का, और इसकी फाइनल कट ऑफ वेटिंग पैनल और रिटन टेस्ट कट ऑफ भी आ चुकी है। और एक आया 773 पोस्ट कोड का, जो कि टाइपिंग टेस्ट का स्किल टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है। अब आपको डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस के लिए बुलाया जाएगा। 773 पोस्ट कोड जो कि जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर का, और साथ ही में क्लर्क 803 पोस्ट कोड का भी यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है, जो कि टाइपिंग स्किल टेस्ट का है। तो कंप्लीट इन सभी के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो इस वीडियो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए 7 वैकेंसीज़ के लिए ये स्टोर कीपर का रिजल्ट निकला हुआ था, जिसमें एक वैकेंसी तो जनरल EWS की थी, एक OBC ओपन की थी, और एक SC ओपन की थी, SC BPL की एक थी, और ST BPL की एक वैकेंसी थी। इसमें 20,803 स्टूडेंट ने फॉर्म भरे थे, जिसमें 13,588 को एडमिट कार्ड मिले थे, और 6,078 कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था, और 7,510 एब्सेंट रहे थे। और जिसमें 26 स्टूडेंट को डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस के लिए बुलाया गया था। अब फाइनली जिसमें 7 स्टूडेंट जो कि सिलेक्ट हुए, उनके नाम इस प्रकार से हैं। तो आप देख सकते हैं, अगर आपने PDF फाइल डाउनलोड करनी है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे रिटन टेस्ट के जो कि टाइपिंग स्किल टेस्ट के दोनों रिजल्ट आए उसके बारे में, फिर इसकी कट ऑफ और वेटिंग पैनल के बारे में बाद में बात करेंगे डिटेल में। तो यहाँ पे देखिए क्लर्क एक वैकेंसी है, इसमें 803 पोस्ट कोड के लिए 5 स्टूडेंट इसमें सेलेक्ट हुए हैं। देखिए ऐसी कैटेगरी की ये वैकेंसी थी। तो यहाँ पे देखिए 1:10 के हिसाब से यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन के लिए ऑन द बेसिस ऑफ रिटन ऑब्जेक्टिव टाइपिंग टेस्ट हेल्थ जो कि यहाँ पे बोला गया है। बाकी जो कि देखिए 15 मार्क्स वैल्यूएशन प्रोसेस जब आपकी होने वाली है 30 दिसंबर को होने वाली है। सॉरी 30 दिसंबर को आज रिजल्ट जारी हुआ, 15 जनवरी 2022 को यहाँ पे होने वाली है सुबह 10 बजे से स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ऑफिस हमीरपुर में। तो यहाँ पे अगर PDF फाइल डाउनलोड करनी है, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया। नेक्स्ट बात करेंगे नेक्स्ट पोस्ट कोड 773 की। तो यहाँ पे देखिए ये है जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर। तो 6 वैकेंसी है, इसके लिए 16 स्टूडेंट को अब डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस के लिए बुलाया गया, जो कि टाइपिंग स्किल टेस्ट था आपका 1:20 के हिसाब से, जो कि शॉर्ट हैंड का होता है आपका। तो उसमें देखिए 126 कैंडिडेट को बुलाया गया था, जिसमें से अब फर्दर देखिए जिसमें बोला गया कैंडिडेट 78 कैंडिडेट अपीयर हुए थे, 48 एब्सेंट रहे थे। और जिसमें से अब यहाँ पे 78 कैंडिडेट 20 कैंडिडेट क्वालिफाइड द स्किल टेस्ट, सिर्फ 20 ही कैंडिडेट स्किल टेस्ट क्वालिफाई कर पाए थे। 20 में से 16 कैंडिडेट को यहाँ पे 1:3 और 4 के हिसाब से अब बुलाया गया यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस को, जो कि होने वाली है आपकी 15 जनवरी 2022 को सुबह 9:30 बजे से स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ऑफिस हमीरपुर में। तो अगर आपने PDF फाइल डाउनलोड करनी है, रोल नंबर देखने हैं, तो लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे जो कि कट ऑफ है और उसका वेटिंग पैनल है आपका स्टोर कीपर का। तो यहाँ पे देखिए ये स्टोर कीपर पोस्ट कोड 872 का फाइनल रिजल्ट की कट ऑफ मार्क्स, जो कि डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस मार्क्स के विद है। तो देखिए जनरल EWS की 74.02, और OBC ओपन की 68.54, और SC BPL की 73.74, और SC BPL की 69.83, और SC ओपन की थी 73.74, और ST BPL की 69.18। बाकी इसकी कट ऑफ जो कि वेटिंग पैनल है और रिटन टेस्ट की कट ऑफ भी हम आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये मेरिट कैटेगरी वाइज वेटिंग पैनल फॉर द पोस्ट ऑफ स्टोर कीपर, यहाँ पे 872 पोस्ट कोड तो यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए तो सबसे पहले देखिए आपके रोल नंबर दिए गए, फिर नाम दिए गए हैं, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर कैटेगरी, सब कैटेगरी यहाँ पे दी गई है। तो देखिए 4 स्टूडेंट EWS कैटेगरी में वेटिंग पैनल में है, जो कि अगर रिटन टेस्ट की कट ऑफ की बात करें 66 यहाँ पे रही है जनरल EWS में, और OBC ओपन में 4 स्टूडेंट ही वेटिंग पैनल में है, जो कि रिटन टेस्ट की कट ऑफ की बात करें 63.50 रही है, 63.50। और SC BPL में SC ओपन में 2 स्टूडेंट वेटिंग पैनल में, जो कि इनकी कट ऑफ की बात करें रिटन टेस्ट की 66 रही है। बाकी SC BPL में देखिए 61.50, जो कि कट ऑफ यहाँ पे शो हो रही है रिटन टेस्ट की, और वेटिंग पैनल में एक स्टूडेंट, और ST BPL में भी एक स्टूडेंट वेटिंग पैनल में यहाँ पे दिखाई दे रहा है, और जो कि कट ऑफ है 58.50 रिटन टेस्ट की शो हो रही है। तो इसकी अच्छी वीडियो चले लाइक और शेयर करना भूलिएगा। आज इतना ही, धन्यवाद।